अरे बाप रे बाप! सतरंगी बिल्ली को जेली कैंडी खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद होता है। उसकी सारी जेली कैंडी खत्म हो जाती है तो वह मार्केट जाकर खूब सारी कैंडी लेकर आती है और वह भी खत्म हो जाती है तो वह घर पर ही कैंडी बनाती है, जो कि पहली बार आग ज़्यादा होने की वजह से पूरी तरह से जल जाती है। फिर सतरंगी बिल्ली बार-बार कोशिश करती है तो उसकी एकदम अच्छी सी कैंडी बन जाती है। वह बहुत ही खुश होती है। फिर वह सारी जेली कैंडी को एक डब्बे में भरकर गरीब अनाथ भिखारी लोगों को बांटने चली जाती है और सारे बच्चे कैंडी को खाते हैं, लेकिन बिल्ली को थैंक यू तक नहीं बोलते। बिल्ली अंदर से टूट जाती है क्योंकि आप लाइक सब्सक्राइब नहीं करते।